नहमदह उन रसूल करीम आऊदबिल्लिमिनशौरम बसमिल्लर मेरे प्यारे भाई बजुर्गो दोस्तों और प्यारी बहनों असल व्लि वबरकत सदा खुश रहें और हमेशा फूलों की तरह मुस्कुराते रहें आमीन सुम आमीन आप लोगों को हो भाई फयाज आगू टी वी की जानब से एक नई और मख्तसर वीडियो के साथ हाजिर है आज की इस मुसर नश्स में के फजल करम से बहुत ही अहम टॉपिक पर बात करेंगे बहुत ही अच्छे मौजू पर बात करेंगे और फ़ायदे वाला मौजू है और हर किस्म की तकलीफ से बचाव है और हर किस्म के जादू का तोड़ है और हर किस्म के अल्लाह सब तक के फजल करम से दोस्तों बंदिश का तोड़ है तो बहुत ही मुफीद वीडियो है और दोस्तों तमाम ज़िंदगी की जितनी भी बरक़ात हैं जितनी भी लज्जतें हैं वो अल्लाह तआला की याद में है अल्लां तआला की बंदगी में है और जो अमल अल्लाह तआला की रज़ा के लिए किया जाता है उसमल में बरकत भी होती है तआला के उस तआला की रज़ा उसमें शामिल हाल होती है और मेरा बर, मेरा रब जो है अपने बंदे को मेरे भाई बजुर्गो तो उस अमल की बदौलत प्रोटेक्ट करता है ये जितने भी अमाल बयान होते हैं जितने भी अमलियात होते हैं दोस्तों ये सब के सब जो हैं ये हमारी ज़िंदगी को सेफ़ करने के लिए है हमें प्रोटेक्ट करने के लिए है हमें डेवलप करने के लिए है हमें आमाल पे आने के लिए है ये सबसे बड़ी बात ये है कि ज़िंदगी जो है दोस्तों ये माल से नहीं बनती ये इसबाब से नहीं बनती ये तो जराए हैं ज़िंदगी सिर्फ़ और सिर्फ बनती है तो आमाल से बनती है जब आमाल अच्छे होंगे तो मेरे दोस्तों अच्छे फ़ैसले आएंगे और जब बुरे आमाल होंगे तो बुरे फैसले आएंगे ये कभी भी जहन में मत रखिएगा कि हम करते रहेंगे बुरा और अच्छा अच्छा होता रहेगा बाहर के जितना बुरा हो चुका है उस पर इस्तफार करेंगे कि अस्तफ़िरल्लाबी मिनकुल धम बिन वतूबिले अस्तफ़िरम इस इस्तफ़ार इस के साथ इस तौबा के साथ हम लोग अल्लाह की मदद में दाखिल होना चाहते हैं कि ए अल्लाह हमें अपनी मदद में अपने अपने खुसूसी फ़जल में रहमत में हमें दाखिल फरमा और अपने गुस्से से बचा अपनी नाराज़गी से बचा और अपने कहर से बचा अमीन समीन दोस्तों काफ़ी सारे साथी आ, ने कुछ डिमांड भी की हुई थी कि कोई ऐसी वीडियो हमें कुछ हमें कुछ बंदिशें हैं कारोबार में रिजक में स्पेशली हमारी ड्यूटी में या हमारे घर में ऐसे कुछ कुछ रुकावटें हैं जहाँ पे जो है ना कुछ आसेब के असरात हैं और बंदिशें हैं जिसकी वजह से हमारे रास्ते खुल नहीं पाते और जो है ना रिजक की कमी है बेबरकती है आए दिन जो है ना घरों में झगड़े होते हैं और परेशानी का सामना है तो कोई ऐसा अमल हमारे साथ शेयर करें जिससे हमें फ़ायदा हो दोस्तों काफ़ी सारे इस टॉपिक पर मैंने वीडियो इससे पहले भी अपलोड कर चुका हूँ जादू के बारे में और जो है ना आसेब के बारे में और इसके वाले इसके अलावा हसरत के बारे में और इसके अलावा मेरे भाई बहनों नफ्स नफ्स के शर से बचने के लिए शैतान के शर से बचने के लिए सारी चीज़ें अलहमदिल्ला इस टॉपिक पे तकरीबन मैं आ, मेरे साथ मेरे ख्याल से वीडियो अपलोड हो भी चुकी हैं आप चैनल का विज़ट भी कर सकते हैं और, और इसके अलावा इनशा अजीज इस वीडियो के आई सेक्शन में भी इनशा अजीज मैं उन वीडियोज़ को अल्लापा के फजल करम से अटैच भी कर दूँगा तो दोस्तों आज हमें जैसे कि बात पहले भी होती है कि भाई हम लोग परेशान क्यों हैं और क्यों हमें इन बंदिशें ये बंदिशें क्यों बनती हैं ये आसेप के असर की होते हैं ये हमारा दिल जो है एक दूसरे से कतरा क्यों रहा है कतरा मीन इन्हें भर चुका है एक दूसरे से हम लोग मुतनफ़िर हो रहे हैं ये कभी दोस्त सोचे आप लोग ये सोचे आप लोगों ने कभी सोचा है ये दोस्तों ये सारी बंदिशें जो हैं दोस्तों ये अपने बुरे आमाल की वजह से हैं सबसे बड़ी बात तो यह और ये जो बंदिश जो इनकी जो तोड़ है और इनका जो खात्मा है कोई भी इतना फारग नहीं है अल्लाह पाक माफ़ करे कि वो किसी पे जादू करे जो जादू करता है वो काफिर हो जाता है ठीक है ना दोस्तों अल्लाह सल के बंदे को किसी आज़ाब में फंसवाना फंसाना या उसको तकलीफ़ देना या उसको अजियत पहुँचाना उस शख़्स का ईमान नहीं होता और ऐसे लोगों की जगह भी फिर दुनिया में भी नहीं है और आखत में भी नहीं है ऐसे लोगों से अल्लाह साल सख्त नाराज़ होते हैं क्योंकि इस बंदे को अल्लाह ने दूसरों की फलाह के लिए भेजा है अब अगर इस पुर्जा ये पुर्जा जिस मकसद के लिए बना गया है बनाया गया है और ये पुर्जा अपने मकसद को छोड़ के कि दूसरे चक्रों में पड़ जाए तो फिर दोस्तों फिर वो नुकसान वाली बात है अल्लाह पाक हमें बचाए हाँ अलबतः हालात ऐसे बने हुए हैं कुछ हालात ऐसे हैं कि यानी कि ऐसी एक्टिविटीज़ पैदा हो चुकी हैं कुछ ऐसे आ, इस्लाम दुश्मन अनासर ले लें या जो है ना पब्लिक दुश्मन अनासर ले लें जो कि सोसाइटीज़ को ख़राब कर रहे हैं सोसाइटीज़ में यानी कि गलत चीज़ों को डेवलप कर रहे हैं उनको हाईलाइट कर रहे हैं जिसकी वजह से काफ़ी कन्फ्यूज़न का सामना करना पड़ रहा है अवाम जो है कौम जो है या जो, जो लोग हैं सुनने वाले उन चीज़ों को वो एडॉप्ट कर लेते हैं शैतान तो दिल में वसवसा डालता है बाकी काम तो इंसान का अपना ही होता है जो है ना मजीद उसमें इनक्रोचिंग करना और उसमें मजीद बढ़ना ये तो फिर इसकी अपनी ग़लती होती है तो दोस्तों बात ऐसी है कि हम लोग तभी बच सकते हैं तभी बच सकते हैं दोस्तों जब हम लोग आमाल करेंगे ठीक है ना जी और मुखलिस रहेंगे अपने से अपने घर वालों से अपने रिश्तेदारों से यारों से पूरी कौम से मुखलिस रहेंगे इन किसी भी किस्म की तकलीफ़ नहीं होगी ना दुख होगा ना गम होगा ना कोई फ़रियाद होगी तो दोस्तों बढ़ते हैं अल्ला के फजल करम से बिमिलीम अल्लीन आ मनु ततमलूब अम अला अल बेज़िकल्ल ततमूब हमारी दिलों का इतमिन और हमारी हमारे हमारा हमारा सुकून और हमारी ज़िंदगी के इतमिन पुरसकून लाइफ कामफुल लाइफ तभी मुमकिन है जब हम अल्लाह सुफ़ी तौ की याद करेंगे अल्लाह की दिन भर उठते बैठते चलते सुफ़ानल्ला केहें सुफ़ानल्लाहमदिल्ल अल्लाहु अकबर अला بالله अलाकबर वाउलाम करते रहेंकिला भी पढ़ते रहे जो भी आपको आता है उठते बैठते सुफिन तआला की तारीफ़ बयान करें ये चीज़ें आपको बचाएंगी भी और आपकी हिफ़ाजत होगी तो दोस्तों बंदिशें किस तरह ख़त्म हो सकती हैं बंदिशों को दूर करने के लिए एक बहुत ही तरयाकी वजीफ़ा मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ बहुत ही अमल है और बहुत ही इफेक्टेड है अगर हम इस नीयत से करें जिस नीयत से आप लें यानी कि जो आपको प्रॉब्लम है जैसे कि बंदिशों की आप बात बात कर रहे हैं जैसे कि आप कहते हैं कि जी घर में बरकत नहीं है घर में आशा आसेप के चक्कर हैं जादू टोने के चक्कर हैं और या बद नजरी है नज़र लग चुकी है ये सारी चीज़ें तो इनके लिए इनके लिए सबसे सब पहले मैं आपको ये भी बता दूँ कि घर में अल्लाम तला के फल से हरमल हरमल के बीज या हरमल के पौधे खुश किए हुए और उद बाज़ार से ये जो है ना पंसारी की दुकान से मिलती है ये लाजमी रखा करें उद और हरमल जो है इसको ज़्यादा अगर रोजाना नहीं हो सकता दो बार दिन बात कर लें तीन दिन बात कर लें चाहे लेकिन हफ़्ते में एक बार कर लें हफ्ते के एक बार नहीं कर सकते तो आप महीने एक बार एक महीने में तो एक बार कर लिया करें तो ऊद और ये हर्मल को आप गर्म कोयले पे डाल के उसकी धुनी जो है अपने घरों में दिया करें ये एक बहुत ही बरकत अमल है बहुत ही फ़ायदा है इसमें तो इससे अल्लाह तो फ़लत के पसंद ये असरा ख़त्म होते हैं ठीक है ना दोस्तों तो ये जो मैं आप जो स्पेशली जो वजीफा दे रहा हूँ इसकी पाबंदी बहुत ज़रूरी है अगर आप इन बंदिश को ख़त्म करना चाहते हैं डाइवर्स ख़त्म करना चाहते हैं सेब ख़त्म करना चाहते हैं तंग नजरी ख़त्म करना चाहते हैं और फराह दिल्ली चाहते हैं तो दोस्तों ये अमल जो है ये आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल है।, है कि आप लोगों ने अवल आखिर दरूद इब्राहिमी अल्लाह तो फजलकम से तीन, तीन तीन बार पढ़ लेना है तीन बार दरूद इब्राहिमी लेकिन ये वफ़ा आपने करना कब है फजर को नहीं जोर को भी नहीं असर को भी नहीं मगर कोशा इशा के बाद इशा के बाद आपने यकसुई के साथ इस अमल को करना है क्योंकि ऐसे जो अमाल होते हैं किसी पे ये बंदिश वाले ये अल्लाह पाक माफ़ करे ये रात के अंधेरे में होते हैं तो इसको आप ऐशा के बाद ही परफॉर्म करें तो अल्लाह के ऊपर एक जग पानी को साथ में रखें तीन बार दुरूद इब्राहिमी पढ़कर उस पानी पे कुफ करें और फिर बिस्मिल्लाह फिर बिस्मिल्लाह पढ़कर यानी अउबिल्ल पहली दफ़ा उजबिल्ला पढ़ने कौसर बसम सूर कोसर इन्ना कोसर हुवल अबतर इकतालीस मरतबा हर बार शुरू करने से पहले बिसमिल्ला इकतालीस मरतबिला किसी आ, किसी से बात की हुए किसी की तरफ मुतवजे हुए सिर्फ़ अल्लाह सफ़ी तारा की तरफ मुतवजह होना है इकतालीस बार आपने इस सूर्य को पढ़ना है अल्लाह सुहा पढ़ के फिर तीन बार दरब्राहीम पर कुछ जग पर जग पानी भी दम कर लें और पूरे घर का अहात कर लें पूरे घर पे दम कर लें ठीक है और उस पानी को आप लोग साथ साथ में पीते रहें बच्चे को भी पिलाएं, खुद भी पिएं, और उस पानी को हाथ में लेके बिस्मिल्लाह पर घर के चारों कोने में इसका यानी कि छंडी भी दे दें ठीक है इन शजीज़ एक तो एक तो ये असरात ख़त्म हो जाएंगे दूसरी बंदिशें तआला के करम से आपके घर से ऐसी उड़ जाएंगी जैसे कि जब हवा आती है ये ऊन ऊन को ले चलती है ऊन उड़ जाती है या गर्दा उड़ जाता है तो इसी तरह इन शीज आपको इससे बहुत जल्दी निजात मिलने वाली है तो आपने इकतालीस दफ़ा करना है इसको इकतालीस दफ़ा और अब सिर्फ तीन दफ़ा और फिर उसके बाद दुआ कर लेनी है जिस मकसद के लिए इस कलाम की बरकत से आपने दुआ कर लेनी है दुआ आप जो आप बेहतर समझते हैं सुरफात और पढ़ के फिर अपने बीच भी उसके बीच में अपनी दुआ और फिर लास्ट में शुरू फातः और ज़रूशी अपनी दुआ ख़त्म कर लें अल्लाह से अल्लाह सुफ़ान ताली से कबूलीत कई कबूलीत का सवाल करें कि अल्लाह हमारी दुआ कबूल फरमाओ हमारी मदद फरमाओ अल्ला सुफ़ान तौर तुम्हारे दिलों के हालत बेहतर जानता है और वो आपके लिए आसानियाँ पैदा करता है तो दोस्त इस तरीके से अल्लाह सुफ़ाना ताली की फिर से आप लोग आगे बढ़ें समन को करते रहें और और जो इसको है इसको इकतालीस रातें आप लोगों ने मुसलसल करना है बिना किसी नागे के और किसी से बात यानी कि, कि बिना किसी ने ना, अगर नागा किया तो असर नोय वजीफ़ा करेंगे अगर इकतालीस दफ़ा आप इसको पढ़ते हैं उसमें आप इस बात वगैरह की तो तब भी आपने शुरू से उस वजीफ़े को सामन को करना है यही तरीक़ा है इससे क्या फ़र्क होगा एक तो आपका दुश्मन जो है अल्लाह साम के फिर से वज़े हो जाएगा दूसरा आपके से लोगों की हसद दूर हो जाएगी तो जो बद नज़र है जो वो ख़त्म हो जाएगी ठीक है और मेरे दोस्तों अल्लाह व तआला तो आपको इन तमाम बुराइयों से बेनियाज कर देगा ठीक है बेनियाज हो जाएंगे आप बुराइयों से आप पाक हो जाएंगे और जो है ना इससे बड़ा फ़ायदा ये होने वाला है कि आपकी रिजक में बरकत होगी आपको खुशियाँ मिलेंगी आपके घर में सुकून आएगा और ये जो पानी आप पीएंगे तो ये शिफा का ज़रिया होगा ठीक है ना दोस्तों और जब ये आप छंडी मारेंगे चारों कोनों में इससे आपके घर की रौनक बहाल होंगी और रहमत और बरकत के दरवाजे खुलेंगे लेकिन नमाजों की पाबंदी रखिएगा पांच वक़्त की नमाज़ फ़र्ज है कुरान की तिलावत फ़र्ज है रात को इशा से कबल यानी मगरब की नमाज के बाद आप सूर इफ्लामी सजदा और सूर्य वाकिया सर मुल्क और आखिर सूरतों को यानी कि आखिर तीन सूरतों को जो है इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल आज ही से बना लें ठीक है और सुबह फजर के बाद अपने वज़ायफ़ के बाद या व़ायफ़ से पहले सुरहान सुर यासन रहमान और सुर मुज़म्मिल इसकी तिलावत और आखिर तीन सूरतों की जो है इसकी पाबंदी रखें और साथ में कुरान को रूटीन में पढ़ते रहें मेरे दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आज की आप लोगों को बहुत अच्छी लगी हो होगी जो साथी चैनल पे नए हैं जरूर ज़रूर भी ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा तो सबसे अच्छी अच्छी बातें शेयर करें ताकि सबको फ़ायदा हो तो उम्मीद है आप मुझे भी अपनी दुआ में याद रखेंगे अब तक के लिए अपनी ढेर से दुआ में मुझे भी याद रखिएगा ज़्यादा चाहता हूँ असल वरहि वह जीते रहें आप बात रहें